अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मेरे बर्ड्स कैसी ब्रीडिंग कर रहे हैं। क्योंकि मैंने अपने बर्ड्स को ये ब्रीडिंग फार्मूला यूज़ करवाया और मेरे बर्ड्स जो कि ब्रीडिंग नहीं कर रहे थे उन्होंने भी ब्रीडिंग स्टार्ट कर दी। तो आज मैं आपको जो भी ब्रीडिंग फार्मूला बताऊंगा उस पर अमल ज़रूर करिएगा। ये आप बजीज़, लव बर्ड्स, कॉकटेल, फिंचीज़ यानी कि हर किस्म के बर्ड्स को यूज़ करवाएं। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। तो बात कर लेते हैं ब्रीडिंग फार्मूले की, जो कि है एग फूड। और दोस्तों, मैं आपको काफ़ी वीडियोस में एग फूड के बारे में बता चुका हूँ, लेकिन आज जो एग फूड मैं आपको बताऊँगा उसमें एडिशनल चीज़ें यूज़ करनी है, तब आपका ब्रीडिंग फार्मूला तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने एक अंडा बॉईल कर लेना है और उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं। इसमें आपने एक मेडिसिन यूज़ करनी है। वैसे तो मेडिसिन अपने बर्ड्स को यूज़ नहीं करवानी चाहिए, लेकिन अच्छी ब्रीडिंग के लिए मेडिसिन यूज़ करना बहुत इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं मेडिसिन के बारे में, जो कि है फोलिक एसिड टैबलेट। आपने एक टैबलेट ले लेनी है और बॉयल एग में मिक्स कर देनी है। साथ ही साथ आपने एग फूड में अंडे के छिलके का पाउडर बनाकर मिक्स करना है और 2 ब्रेड मिक्स करने हैं। अंडों के छिलके के पाउडर से आपके बर्ड्स को ज़्यादा से ज़्यादा कैल्शियम मिलेगा, लेकिन ये ब्रीडिंग फार्मूला आपने उन बर्ड्स को देना है जो बर्ड्स ब्रीड के काबिल हों, यानी कि जिन बर्ड्स की एज ब्रीडिंग वाली हो। क्योंकि अगर आपके बर्ड्स की एज ब्रीड के काबिल नहीं होगी और आपके बर्ड्स मेल और फीमेल कंफर्म नहीं होंगे, तब तक ब्रीडिंग आना इम्पॉसिबल है। अब बात कर लेते हैं कि ये आपने कब यूज़ करवाना है। तो जैसा कि आपको पता है कि सर्दी का मौसम चल रहा है, इसलिए ये आप हफ्ते में एक बार यूज़ करवा सकते हैं। लेकिन जब गर्मी आ जाएगी तो आपने महीने में ये 2 बार यूज़ करवाना है, ताकि आपके बर्ड्स को किसी किस्म का नुकसान ना हो और आपके बर्ड्स अच्छी ब्रीडिंग भी करते रहें। और दोस्तों, एग फूड के इस्तेमाल से आपके बर्ड्स को विटामिन्स, कैल्शियम और प्रोटीन मिलेगी और आपके बर्ड्स ज़्यादा अंडे देंगे और हर अंडे में से बच्चा निकलेगा। साथ ही साथ आप अपने बर्ड्स को ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्ट फूड भी दें, ताकि आपके बर्ड्स हेल्थी रहें। तो दोस्तों, ये थी आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। और अगर आप बर्ड्स का पेड़ लगाने का सीक्रेट तरीका जानना चाहते हैं तो लेफ़्ट वाली वीडियो को क्लिक कर लें। लेकिन अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सर्दियों में अपने बर्ड्स को क्या खिलाएं, तो राइट वाली वीडियो को क्लिक कर लें। लेकिन जाने से पहले कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।